हम भाइयों एक और ब्लॉग में स्वागत है दोस्तों। हम जाएंगे खेत पे और दोस्तों ये है हमारा घर। तो दोस्तों हम मिलते हैं आपसे खेत पे चल के। ट्यूबवेल की चाबी ले ली और जाएंगे हम इस बाइक से खेत पर। गाइस हम खेत पर आ गए हैं, ये है हमारा ट्यूबवेल और तो अब हम ट्यूबवेल चालू करेंगे। तो गाइस हमने ट्यूबवेल चालू कर दिया है, देख सकते हो दोस्तों। अभी ये सिंगल पे चला है दोस्तों, ऑपरेटर से चलाया है। अभी ये डबल हो गया है। इस वाले खेत में आ गया हूँ और दोस्तों इसका मैं संभालूंगा ये बार बड़ा इसमें पानी ले जाने के लिए। तो दोस्तों हम इसे सही करते हैं, मिलते हैं आपसे बाद में। खेत की दो क्यारी भर गई हैं और दोस्तों हम उस खेत के लिए जोड़ते हैं पाइपलाइन। दोस्तों ये भरने वाला है थोड़ी देर में। दोस्तों हमने पाइपलाइन डाल दी खेत तक, तो देख सकते हो दोस्तों ये हमने पाइपलाइन डाली है। और दोस्तों इधर हम ट्यूबवेल में जोड़ देंगे, ये नक भर जाएगी। उसके बाद ये हमने ले लिया कट्टा और बांध और चलते हैं हम पाइप के पास बांधने के लिए इसे। दोस्तों हमने पेपर कट्टा बांध दिया ताकि यहाँ पर मिट्टी ना कटे। ट्यूबवेल को बंद करते हैं, ये वाली हमारी क्यारी भर गई है। ये है हमारे भाई साहब, चलते हैं ट्यूबवेल बंद करने। ट्यूबवेल खोल लिया है और ट्यूबवेल करते हैं हम बंद। दोस्तों हमने ट्यूबवेल बंद कर दिया है, बने रहिए आप लोग ब्लॉग में। हमने पाइप जोड़ दिया, ट्यूबवेल हो गया चालू और दोस्तों हम चलते हैं खेत में। ट्यूबवेल चालू करके आ गए हैं और दोस्तों इधर पानी आ रहा है और दोस्तों ये जा रहा है खेत के लिए। इस खेत की चार नखों का पलेवा हुआ है, देख सकते हो ये चार नखें भर गई हैं हमारी। और दोस्तों आज हमारी पूरी हालत ख़राब हो गई, देख सकते हो। और दोस्तों जो खेती करता है वही जानता है खेती कैसे होती है। तो मिलते हैं आप सबसे अगले दिन। हम हमारा पलेवा होने को रह गया था थोड़ा सा और दोस्तों हमने ट्यूबवेल आके ऑन कर लिया है और दोस्तों हमने ट्यूबवेल भी ऑन कर दिया है, देख सकते हो। दोस्तों हम चलते हैं खेत में। हेलो दोस्तों, हमारी 6-7 नखों का पलेवा हो गया है, देख सकते हो। और दोस्तों इधर भी हमारी 6-7 नखों का पलेवा होने को रह गया है। और तब तक के लिए बने रहिए ब्लॉग में। दोस्तों हमारा फाइनली पलेवा हो गया है, देख सकते हो हमारे पूरे खेत का पलेवा हो गया। और दोस्तों ऐसी ब्लॉग देखने के लिए हमारे चैनल को करो सब्सक्राइब। सभी भाइयों को राम राम।